हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। आई होप आप अच्छा होगे। तो आप भी इंग्लिश सीखना चाहते हो, वो भी आसान तरीके से, तो आ जाइए, मैं आपको सिखाता हूँ आसान तरीके से इंग्लिश बेसिक से सिखाता हूँ आज आपको। हेलो दोस्तों, आपको सबको पता होगा ADCB के बारे में, तो आपको सबको ही पता है। अगर आप भी हिंदी से इंग्लिश सीखना चाहते हो तो आ जाइए मेरे साथ। सबसे पहले सीखेंगे हम साउंड, A to Z की साउंड क्या निकालता है। सबसे पहले ये बहुत ज़रूरी है। ए हमारी साउंड आ ओ ए औ, ये 6 साउंड निकालता है ए हमारी। इसके भी एग्जांपल है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। पहले आपको ये A to Z की साउंड बता देता हूँ। बी साउंड निकालता है बा, सी मैक्स साउंड निकालता है क और शा, डी मैक्स साउंड निकालता है ड द, ई मैक्स साउंड निकालता है ई ए, एफ मैक्स साउंड निकालता है फा, जी मैक्स साउंड निकालता है ग और जा, एच मैक्स साउंड निकालता है हा, आई मैक्स साउंड निकालता है आई ई आई औ, जे मैक्स साउंड निकालता है जा, के मैक्स साउंड निकालता है का, एल मैक्स साउंड निकालता है ला, एम मैक्स साउंड निकालता है मा और एन मैक्स साउंड निकालता है ना, ओ मैक्स साउंड निकालता है ओ आ वा। वाह बस कभी कभी निकालता है वो वन वगैरह में, इसका ज़्यादा प्रयोग नहीं होता। पी साउंड निकालता है पा, क्यू में एक साउंड निकालता है क्यू प्लस यू कू, आर में एक साउंड निकालता है रा, एस में एक साउंड निकालता है शा, टी में एक साउंड निकालता है टा, यू में एक साउंड निकालता है या ऊ आ, वी में एक साउंड निकालता है वाह, डब्ल्यू भी यही साउंड निकालता है वाह, एक्स में एक साउंड निकालता है ए जेड और एक्स, और वाई में एक साउंड निकालता है वाई ई, जेड में एक साउंड निकालता है ज,